जब मैं स्कूल जाता हूँ तो कोई नहीं देखता। जब मैं कपड़े सुखाता हूँ तो कोई नहीं देखता। जब मैं पानी भरता हूँ तब भी कोई नहीं देखता। और जब मैं बर्तन धोता हूँ तब भी कोई नहीं देखता। और मैं जब बोतलें भरता हूँ तब भी कोई नहीं देखता। जब मैं बाजार से सामान लाता हूँ तब भी कोई नहीं देखता। लेकिन जैसे ही मैं अपना फोन चलाने बैठूं तो